तो फ्रेंड बोया माइक या किसी भी एक्सटर्नल माइक से साउंड को रिकॉर्ड करने के लिए आपको चाहिए होता है ओपन कैमरा ऐप। इसके लिए आप जाते हैं प्ले स्टोर में और टाइप करते हैं ओपन कैमरा, टैप करते हैं। देखिए मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है तो इसको ओपन कर लेते हैं। सबसे ऊपर देखिए सेटिंग का बटन है, उस पर टैप करेंगे, स्क्रॉल करते हैं, देखिए वीडियो सेटिंग में जाएंगे। अब देखिए वीडियो रेजोल्यूशन, देखिए इसमें आप फुल एचडी में रख सकते हैं इसको, फुल एचडी 1920x1080 16:9 में। लेकिन यहाँ ध्यान रखिएगा कि डिस्क स्पेस काफ़ी ज़्यादा ये घेरता है, इसलिए आप चाहें तो इसे HD 1280x720 पर भी रख सकते हैं, क्योंकि इसमें भी देखिए 16:9 का ही रेशो है और जो आपकी पिक्चर क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी रहती है। लेकिन अगर आप मान लीजिए और कम स्पेस चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका वीडियो और कम स्पेस घेरे, तो इसे आप रख सकते हैं 864x480 और 9:5 के रेशो में, क्योंकि जो 9:5 का रेशो है, जो 16:9 है, वो लगभग सेम होते हैं, बट इसमें थोड़ा बहुत आपको पिक्चर क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। तो वो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। इसके बाद देखिए इनेबल डिजिटल वीडियो स्टेबलाइजेशन, ताकि आपकी वीडियो शेक ना हो रिकॉर्डिंग के टाइम पे। वीडियो फॉर्मेट में आते हैं, डिफॉल्ट में रखिएगा। आप चाहे तो MPEG-4H264 रख सकते हैं, इसमें डिस्क स्पेस ज़्यादा घेरेगा। तो बाद मैक्सिमम ड्यूरेशन ऑफ वीडियो, इसको अनलिमिटेड रखिएगा। नेक्स्ट रीस्टार्ट वीडियो आफ्टर मैक्सिमम ड्यूरेशन, डोंट रीस्टार्ट। मैक्सिमम फाइल साइज ऑफ वीडियो, देखिए इसको मैक्सिमम रखिएगा आप, 9 GB इसमें मैक्सिमम है तो मैक्सिमम ही रखिएगा। इसके बाद रीस्टार्ट ऑन मैक्सिमम फाइल साइज, तो इसे ऑन रखिएगा। रिकॉर्ड ऑडियो, तो रिकॉर्ड ऑडियो वैन रिकॉर्डिंग, तो इसे ऑन ही रखना है, ताकि वीडियो रिकॉर्डिंग होगी तो साथ साथ आपकी ऑडियो भी रिकॉर्ड होनी चाहिए। बात करते हैं ऑडियो सोर्स की। तो देखिए ऑडियो सोर्स में अगर आपने एक्सटर्नल माइक अटैच किया हुआ है या बोया माइक है आपके पास या कोई और माइक है, तो एक्सटर्नल माइक पर ही आपको इसको रखना है, या अगर आप मोबाइल का माइक यूज़ करें तो कैमकॉर्डर पर भी रख सकते हैं। नेक्स्ट ऑडियो चैनल्स में देखिए डिफॉल्ट में इसको रखिएगा। लॉक स्क्रीन वन रिकॉर्डिंग वीडियो, देखिए इसको लॉक रख सकते हैं आप, लेकिन कई बार क्या होता है कि ये ऐप बैकग्राउंड में चलती रहती है, तो उसकी वजह से ही अचानक से आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग बंद भी हो सकती है, इसलिए इसको ऑफ ही रखिएगा। वीडियो सबटाइटल्स, नो सबटाइटल्स। वीडियो बिट रेट में देखिए वीडियो बिट रेट इसमें आप डिफ़ॉल्ट ही रखिएगा, आप चाहें तो ज़्यादा भी रख सकते हैं, और जितना ज़्यादा आप रखेंगे उतनी क्वालिटी तो अच्छी आएगी, लेकिन फिर वही बात है कि डिस्क स्पेस आपका ज़्यादा गिरेगा, तो आपकी छोटी वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा MB में या GB की हो सकती है, तो इसलिए आप इसको डिफ़ॉल्ट ही रखें तो बेटर है। इसके बाद आते हैं वीडियो फ्रेम रेट पे। देखिए हम जो वीडियो अपलोड करते हैं यूट्यूब पर, वो करते हैं HD 1080p और 30 फ्रेम रेट पर, तो फ्रेम रेट 30 रखिएगा। आप चाहें तो 60 भी रख सकते हैं, लेकिन 30 में भी बेटर रहेगा। नेक्स्ट है क्रिटिकल बैटरी चेक, तो इसे ऑफ ही रखना है आपको। देखिए अगर आप इसे ऑन कर देते तो क्या होगा, जब आपकी वीडियो रिकॉर्ड होगी और अगर आपकी मोबाइल की बैटरी का लेवल डाउन है तो ये वीडियो अपने आप स्टॉप हो जाएगी, लेकिन हो सकता है उस समय आप ये चाहें कि आपकी वीडियो चलती रहे, तो इसलिए आप इसको ऑफ ही रखिएगा। नेक्स्ट फ्लैश वाइल रिकॉर्डिंग वीडियो, तो इसे ऑफ ही रखना है आपको। तो फ्रेंड ये थी ओपन कैमरा ऐप्स के लिए सेटिंग। ऐसी अदर वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल रिव्यू ऑल राउंड। वीडियो इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन टेक केयर, गुड बाय, थैंक यू वेरी मच।